अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ दुरूद हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी हाल पर जनाब अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा व जल बारिश लगी है। उठे हैं काफ़ी लेट ही, नमाज पढ़ के सुते सा तो दोबारा फिर हिम्मत नहीं पई उठन दी ना। बाहर एक दो दफ़ा हिम्मत की है जिसले बच्चे स्कूल गए न उस वेले उठे हैं फिर सै गया। हूँ अलहम नहाते धोते हैं, नवे कपड़े पाए न तो मैं कोई बाहर निकलिए जरा माहौल तकिए, मगर बाहर का माहौल जोड़ा बारिशी माहौल तक है ना, लगता पे बिचों डर ही है। इत्थे कोई पता नहीं लगता भी केड़े केड़े पासे सैलाब आया होना तो केड़े पासे फ्लड चढ़ता है जोड़ा ना। हूँ ज़ाहिर जाना तो पैसी, बाहर निकलना भी पैसी, कोई एक दो चीज़ लैनी है पहला वो चल के देखनी है कोई सिस्टम। जो कोई मच्छी आ गई पहला मच्छी फाड़ लाँगे, जिस तरह भी अल्लाह का हुक्म होया ना। बहरहाल यह बाहर का मौसम है जनाब, यह बारिशी मौसम चल रहा, बारिश लगी पई है, ठीक है जी। तो बाकी असी हूँ जोड़ा ना नाल अज के दिन की जी है ना रूटीन अपना हिसाब किताब लाने भी के बनता है तो किधर बनता है। तो यार अगेन बहुत शुक्रिया सारे भाइयों का, दोस्तों का, माशाअल्लाह तबारक अल्लाह पाक खुश रखे। भाई इरशाद ओल्ड वाले ने, गुजर वीर है और अपने निसार खोखर साहब ने, मतलब काफ़ी सारे भैन भाई दोस्त जोड़े ने, आसम जी आजी आसम साहब ने। तो ये नाल ही जनाब ना लेंदे काफ़ी सारे बंदे ने जोड़े माशाअल्लाह बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। अल्लाह पाक उन्होंने जज़ाए खैर दिया। तो असी भी जनाब अपनी कोशिश जारी रखे हुए हैं, तो अच्छियां अच्छियां गल्लां ही तुहानूं दस्सण दी कोशिश करने हैं। तो अज दे जुमे की मुनासबत नाल ही कि तुहानूं जिहड़ा है ना कर देने नाल ही जुमे की मुनासबत नाल एक छोटा जिहा शेर भी मियाँ मोहम्मद बख्श साहब का जिहड़ा है ना वो भी विच तुहानूं सुना देने। तो बाकी अल्लाह की ज़ात पाक सब ते करम करे। तो बारिशी मौसम जोड़ा ना ये माहौल होर चुकन गए है, ठीक है जी। तो मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह फरमाते ने, हिजर तेरा जे पानी मंगे तो मैं खूह नैना दे गेड़ा, हिजर तेरा जे पानी मंगे तो मैं खूह नैना दे गेड़ा, जी करदा है अज सामने बह के ते दर्द पुराने छेड़ा। ये जनाब इस तरह मामलात चलते रहेंगे। अज तो बाहर निकलने तो बाकी गल्लां तुहानूं अगे चल गया तकाने बारिश की के सूरत हाल है। जनाब गड्डी दे विचों ही बह के लगे जे असी ते, क्योंकि जेड़ा मौसमी हालात बाहर दे बहुत खराब न। बारिश लगी है बाहर टकावी, तो इत्थों ही बह के तुहानूं असी जेड़ा ये दिखा रहे हैं, क्योंकि बाहर जाके ते पहली गल तो छतरी मेरे को है ही नहीं, ठीक है। बहरहाल फिर भी चलो एक ट्राई मैं करना भी बाहर का जोड़ा व्यू तुहानूं बाहर भी लाइव दिखाइए। तो बारिश जी है ना सही टका के चल रही है, मौसम खराब है, बारिश बाहर निकले मगर बाहर हिम्मत नहीं हुई खलोण दी। और भी माशाल्लाह काफ़ी सारे दोस्त भैन भाई जिन्हें बहुत अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं। अगर मैं हूँ भी देखा है देसी चैनल ब्रेड फूड उन्होंने भी कमेंट किए हैं, जज़ाकल्लाह जनाब बहुत शुक्रिया, अल्लाह पाक तुहानूं अजर देवे। तो यार एक दूसरे नाल तावन करो, जिदा जिदा चैनल है उन्होंने इस तरह ही है असी एक दूसरे को इनफॉर्मेशन शेयर करने हैं भी, तो सारे अल्लाह पाक जज़ाए खैर दिया। तो यह जनाब बाहर का मौसम है, फिलहाल तो अजे कोई फ्लड वाला सिलसिला नहीं है, क्योंकि फ्लड आंदा जो ज़्यादा तेज़ बारिश होवे ने हल्की हल्की लगी है। तो वो इस तरह ही लगता यही है कि अज जो जुम्मा है ना ये फुल रेनी डे ही गुजरना है। तो चलो नाल नाल असी तकाते रहांगे कि मामलात बनते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जनाब स्टिल बारिश चल रही है अजे भी, पर वो मैं दसिया ना भी है हल्की हल्की है, मतलब इस तरह की नहीं है भी जोड़ा कोई डेंजरस काम नहीं है, चलती है भी हाल ही नॉर्मल बारिश चलती है भी, ज़्यादा तेज़ नहीं है, हल्कियां हल्कियां कणियां चल नहीं, बारिश है सही है मगर ज़्यादा तेज़ नहीं है भी जी कोई मसला बना है। बिल्कुल आसमानी हालात जोड़े ने, बारिश पूरी गरज बरज के अमने के मामलात है न, मगर अजे तक फ्लड ही चांस नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मौसम बड़ा ज़बरदस्त है, बीनी बीनी हवा चल रही है नाल अल्हम्दुलिल्लाह। बाहर निकल के वीडियो बनाओ तो बारिश नाल अपने कपड़े भी सिजदे न, तो फोन साहब भी जोड़े वो भी भाई होरी आदन कि मैं गिला हो गया मैनू बचाओ। तो इस वास्ते कोशिश करने कि अंदरों ही बह के थोड़ा बहुत बाहर भी निकली दे करके कोई सीन मीन करने हैं। बहरहाल नॉर्मल है, अल्लाह पाक खैर करे इंशाअल्लाह, सब कुछ ठीक हो सी, अल्लाह पाक करम करेगा। सोहनी बारिश मस्त मौसम जोड़ा ना सही इंजॉय करने वाला, यकीन करो है बस अल्लाह पाक खैर करे।
जनाब अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल इधर क्वेंट्री रोड के नेड़े सा तो जुमे का टाइम हो गया जी है। देखो इत्थे हुण जुम्मा पढ़सा क्योंकि अपने ग्रां इस गल्ला नहीं गए कि बंदा फिर कोई ना कोई मच्छी आ जाती है तो बंदा फिर जो ना वो दूए चक्कर पै जाता है, जुम्मा मिस करने का चांस बन जाता है। इस गल्ला इत्थे दौड़ के पहुँचने फिर बारिश लगी है तो बस मस्जिद पहुँच के जुम्मा पढ़ने तो फिर इंशाल्लाह बाकी गल्लां बाद में। Night in sujjat wa qiyamah, in sajda and in qiyam, standing in front of Allah subhanahu wa ta'ala. And the third, such a person who says to Allah subhanahu wa ta'ala when they're making dua or journey when they're walking around, oh Allah, make sure that I'm far away from thee, far away the other verse as well. The fourth one, وَالَّذِي जनाब अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल जुमा की नमाज अदा हो गई है। मस्जिद नवी बनी है इत्थे माशाअल्लाह। पहली जी जमात हुई है माशाअल्लाह पूरी मस्जिद फुल सी बल्कि बंदे बाहर तक वेट करते सन में। तो चलो अल्लाह पाक इस तरह मस्जिद साड़ियाँ आबाद रखे तो अल्लाह पाक साड़ियाँ बातें कबूलो मंजूर है। लैंड लग गई है, बारिश भी हल्की हल्की चल रही है स्टिल तो नाल जनाब लैंड लग गई है। गड्डियाँ ज़रा बंदे निकलते हैं, काफ़ी दूर दूर तक गड्डियाँ खलाई हैं। मेरी भी बसंती वाहवा दराडा खिला के आए हैं। ज़ाहिर है मतलब महला टाइप है ना तो उत्थे लोगों के अपने अपने फिर ड्राइवे दियाँ कट्टां लगी हैं तो बंदा नेड़े गड्डी नहीं किधर जगह लभी। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल नमाज अदा हो गई। अल्लाह पाक कबूलो मंजूर फरमाए। अल्लाह सब दी नेक ख्वाहिशां पूरियां करे। जितने भी दुनिया तो चले गए अल्लाह पाक उन्होंने बख्शिश फरमाया दस जेडे हैं उन्होंने वास्ते अल्लाह आसानियाँ फरमाया। यह जनाब देखा जे कैसा बाहर का माहौल चल रहा, पूरी बारिश अजे भी जो बादल ने पूरे समाना के छाए पूरे छाए न। बारिशी अज पूरा भी जोड़ा ने फ्राईडे साडा ये बारिश ज़्यादा ही है गया वै, अजे भी मजीद बारिश की और बहुत ज़्यादा चांस जी। अल्हम्दुलिल्लाह इक्को जी बारिश चल रही है, कोई बारिश रुकने का कोई चांस नहीं है। ठीक है जी, मैं ज़रा घर को थोड़ी चाह नाश्ते का इंतजाम कराइए तो बारिश विच ही लगे हैं। ठीक है जी, इसे दे नाल अज की वीडियो इत्थे इख्तिताम की जाएगी। जोड़ा नैक्सट प्रोसीजर बारिश वाला होगा वह भी जारी रखांगे। अज की करते हैं वीडियो इत्थे ही। इन्हें दुआवां याद रखियो तो अल्लाह सुनने वाला। चैनल सबसक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, अच्छे कमेंट करो, दुआवां याद रखो। अल्लाह हाफिज़।